कांच के दिखाना, दिखा दो भैया। अल्ले छोटे ऐसे कांच के दिखाओगी हैं? भूख कैसे लगती मेरी बेटी को हैं? भूख कैसे लगती है? ओहो, खांसी हो रही है इतनी जोर से? छोटे से बच्चे को खांसी हो रही है हैं? हंस के दिखाना जला सा। अल्ले छींके आ रही है, हंस के तो दिखा दो। अल्ले दिखा दो भैया, दिखा दो। छोटी सी जुबान निकाल के दिखा दो भैया। अल्ले भैया, अल्ले भैया। दीदी को बुलाओ, बुलाओ दीदी को। हाँ बुला दो, बुला दो। है अच्छा, अच्छा भैया। दीदी को बुलाऊं? कैसे बुलाऊं? हैं? सुला देते दीदी? दीदी आपके सुला देते हैं आपको?